दोस्तों 100 में से 10 आदमियों को एक खराटे लेने की बीमारी है। अगर इससे आप छुटकारा पाना चाहते हो तो ये मेरा वीडियो बहुत सारा ज़बरदस्त कमाल करने वाला है। तो क्या है इस वीडियो में, आइए और देखिए। ये नारियल का छिलका लेना है, ये भीमसेन कापूर है, ये अजवाइन है। तो क्या करना है, ये भीमसेन कापूर नारियल का छिलका मिट्टी के गड़वे में ऐसा रख देना है, उसमें भीमसेन कापूर डालना है और अजवाइन थोड़ा उसके ऊपर जिस तरह बता रहा हूँ उस तरह डालना है और उसको आग लगाना है। तो ये जो धुआं निकलता है ये सांस से ऐसा अंदर लेना है, पूरा अंदर तक लेना है। दोस्तों इस तरह से मैंने जो बताया है वो आपको करना ही करना है और जो बीमारी है उसको दूर भगाना है। थैंक यू वेरी मच।